हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आज की हमारी एक और नई वीडियो में। तो जैसा कि लास्ट कुछ वीडियोस में आपने देखा, हम काम कर रहे हैं मिनी सिटी पे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम काम शुरू करेंगे पेट्रोल पंप पे। तो यहाँ पे जो सामने आप खाली जगह देख सकते हैं, यहाँ पे हम जो है पेट्रोल पंप बनाने वाले हैं। और काम शुरू करने के लिए हमें जो मटेरियल चाहिए वो भी यहाँ पे लोड हो चुका है। तो चलिए जल्दी जल्दी ट्रैक्टर की हेल्प से मटेरियल वहाँ पे ले चलते हैं और बेस रेडी करते हैं।
तो दोस्तों फिलहाल इस तरह की कुछ लुक आ रही है अपने पेट्रोल पंप की। तो हमने वहाँ पे पिलर भी फिक्स कर दिया है, उसके ऊपर अभी छत डलेगी और भी काफ़ी जो है मॉडिफिकेशंस अभी बाकी हैं। तो चलिए करते हैं शुरू काम जल्दी जल्दी। हाँ जी, तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की लुक आ रही है फिलहाल अपने पेट्रोल पंप की। तो अभी इसकी ये फाइनल लुक तो नहीं है, इसमें और काफ़ी चीज़ें जो है अपग्रेड करेंगे आने वाली वीडियोस में। तो दोस्तों वैसे तो ये वीडियो हम एंड करने वाले हैं, तो लास्ट वीडियो में हम ऐड करने वाले हैं एक नया व्हीकल। तो यहाँ पे आ रहा है, आप देख सकते हैं हमारे पास एक मिनी ट्रक। तो इसके ऊपर हमने एक नया टूल रखा हुआ है जो कि अपने पंप में ही काम आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने जो है एयर टैंक को यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया है और ये वर्किंग में भी है। तो अभी इसकी वैसे कोई प्रॉपर लोकेशन नहीं बनाई, तो आगे आने वाली वीडियोस में यहाँ पे इसकी प्रॉपर लोकेशन भी बनाएंगे। तो दोस्तों ये जो मिनी ट्रक है इसको हमने जो है अपग्रेड किया है, इसमें पावर को भी थोड़ा सा अपग्रेड किया है, उसी के साथ इसका रिमोट भी काफ़ी जो है बढ़िया वर्क कर रहा है अभी। तो इसकी पावर भी टेस्ट करते हैं इस वीडियो में। यहाँ पे अपने पास ना कुछ एक्स्ट्रा पत्थर पड़े हुए हैं जो कि हम यहाँ पे लगाने के लिए लाए थे। तो ये इतने पत्थर यहाँ पे हमारे पास बच गए थे, तो इसको लोड करते हैं अपने मिनी ट्रक में। तो देखते हैं अपने मिनी ट्रक की पावर कि इतने सारे पत्थर जो है ये ले जा पाता है या नहीं। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा बहुत ही आसानी से ट्रक ले गया लोड को। तो ठीक है दोस्तों, ये वीडियो यहीं पे करते हैं एंड। तो फिलहाल जो अपने नए सेटअप की लुक कुछ इस तरह की आ रही है, इसमें क्या क्या अपग्रेड और कर सकते हैं आप कमेंट करना। और पेट्रोल पंप के साथ अभी आगे कौन से नए प्रोजेक्ट्स पे काम शुरू करें ये भी आप सजेस्ट कर सकते हैं। तो ये वीडियो यहीं तक थी, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो में।